हमें छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहना चाहिए, तो चलिए बताता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि हमें छींक आता क्यों है। तो देखिए, हमारे नाक के अंदर से अगर कोई धूल मिट्टी कोई कचरा घुसता है तो हमारे दिमाग में ये सिग्नल जाता है कि जल्दी से इसको बाहर निकाल दो, इसीलिए हम लोग छींकते हैं और वो जो अंदर घुसे हुए कचरे को हम लोग बाहर निकाल देते हैं। और जब हम लोग छींकते हैं तो लगभग 160 किलोमीटर स्पीड से छींकते हैं। और कुछ यूं समझो कि अगर हम लोग छींक को रोक दें, अंदर ही रोक दें, तो इससे हमारे आंखों की जो नसें हैं वो फूल सकता है, हमारे दिमाग में इंफेक्शन हो सकता है, हमारे कान के जो पर्दे हैं वो पर्दे फट सकते हैं। तो इसीलिए हमें छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। इस वीडियो को जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि मुसलमानों को पता चल सके। जज़ाकल्लाहु खैर।